छोटे से गांव में अर्जुन नाम का एक लड़का रहता था। वो बहुत ही मेहनती और ईमानदार था, लेकिन जीवन में कुछ बड़ा करने की इच्छा रखता था। गांव में एक बहुत बड़े साधु महात्मा जी रहते थे, जिनकी विद्वता और साधना के चर्चे दूर दूर तक फैले थे। अर्जुन ने सोचा कि क्यों न महात्मा जी से जीवन की कठिनाइयों और सफलता के रहस्य को समझा जाए। अर्जुन ने महात्मा जी के आश्रम जाने का निश्चय किया। वहां पहुंचकर उसने महात्मा जी से अपनी इच्छाओं और जीवन में आने वाली कठिनाइयों के बारे में बताया। महात्मा जी ने ध्यान से अर्जुन की बातें सुनी और कहा, कल सुबह तुम मेरे साथ जंगल में चलो, मैं तुम्हें जीवन का सबसे बड़ा सबक सिखाऊंगा। अगली सुबह अर्जुन महात्मा जी के साथ जंगल में गया। जंगल के बीच में एक बहुत ही सुंदर और बड़ा पेड़ था, जिसके पास महात्मा जी ने रुकने का संकेत दिया। वहां एक छोटी सी कोकून रेशम का कीड़ा थी, जो संघर्ष कर रही थी। महात्मा जी ने अर्जुन से कहा, ध्यान से देखो, इस कोकून से बाहर निकलने के लिए ये कीड़ा कितना संघर्ष कर रहा है। अर्जुन ध्यान से देखने लगा। कुछ समय बाद अर्जुन को कीड़े पर दया आ गई और उसने सोचा कि क्यों न इस कीड़े की मदद की जाए। उसने महात्मा जी से पूछा, क्या मैं इस कीड़े की मदद कर सकता हूँ ताकि यह जल्दी से बाहर निकल सके। महात्मा जी ने मुस्कराते हुए कहा, नहीं, तुम इसे अपने संघर्ष के माध्यम से ही बाहर निकलने दो। यही इसके जीवन की सबसे बड़ी परीक्षा है। अर्जुन ने कुछ समय बाद देखा कि कीड़ा धीरे धीरे अपने संघर्ष के माध्यम से बाहर निकल आया। महात्मा जी ने अर्जुन से कहा, देखो अर्जुन, इस कीड़े ने अपने संघर्ष के माध्यम से खुद को मजबूत बनाया। यदि तुमने इसे मदद की होती तो ये कमजोर रह जाता और जीवन की चुनौतियों का सामना नहीं कर पाता। महात्मा जी ने आगे कहा, जीवन में भी ऐसे ही होता है। हर संघर्ष, हर कठिनाई हमें मजबूत बनाती है। हमें अपने लक्ष्य तक पहुंचने के लिए अपने संघर्ष को समझना और स्वीकार करना चाहिए। यही जीवन का सबसे बड़ा सबक है। अर्जुन ने महात्मा जी की बातों को ध्यान से सुना और समझा कि जीवन में हर संघर्ष का अपना महत्व है। उसने संकल्प लिया कि वह अपने जीवन में आने वाली हर कठिनाई का सामना पूरी मजबूती से करेगा और अपने लक्ष्य को प्राप्त करेगा। नैतिक शिक्षा, संघर्ष और कठिनाइयाँ जीवन का अभिन्न हिस्सा हैं। वे हमें मजबूत और सक्षम बनाती हैं। हमें अपने संघर्षों को स्वीकार करना चाहिए और उनसे सीखना चाहिए, क्योंकि यही हमारी सच्ची सफलता की कुंजी है।